खाली होना चाहिए। देख सकते हैं जैसा कि अभी हम गाजीपुर चौक पे हैं और पूरा देखो पूरा दुकान उकान टूटा हुआ है। आप लोग को दिख नहीं रहा होगा, अभी हम रात में आए थोड़ा सा तो आप लोग को सही से नहीं दिख रहा होगा। पूरा यहाँ से टूट के रोड सीधा निकल रहा है वहाँ पे और हमारे देसी तक जाएगा। तो अभी आप लोग देख सकते हैं जैसा कि पूरा रोड टूटा हुआ है, साइड से तोड़ रहा है। इस लोग को नोटिस आया था लेकिन ये लोग नहीं हटाए थे, तो पूरा साइड से रोड टूट रहा है। और उधर देख लो पूरा खाली खाली हो गया यहाँ पे गाजीपुर चौक पे, और पूरा खाली खाली एकदम हो गया है। आप लोग जैसे देख सकते हैं पूरा टूट गया है यहाँ पे, चारों तरफ से टूटा हुआ है पूरा। देख लो चारों तरफ से टूटा हुआ है। अब कुछ बोलना चाहिएगा इसमें? सरकारी है तो प्रेवे करेगा ना, सरकारी है खाली होना चाहिए, सब खाली उली होगा। पूरा टूटता है अच्छा से तो पूरा सरकारी है तो टूटेगा ही ऐसा।